सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। मारा झटपट प्रणाम, जनी जय सिया राम, मारा झटपट प्रणाम। जनी जय सिया राम। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? तो चलिए शुरू करते हैं। रुको, मैं सूर्यवंशम वाली खीर लेकर आता हूँ। बहन, तू कोई शुभ मुहूर्त देखकर फांसी लगा लेना। बस पगली, रुलाएगी क्या? तुम दोनों को झटपट मारना पड़ेगा और लगवाओ गांव में जियो का टावर। अच्छा, हमको सिखा दिया। इतना बेरोजगार हूँ कि पूरी रील देख ली। तुम एक अच्छे इंसान हो।